हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन टिप्स पर। यदि किसी व्यक्ति को पुराना खांसी वगैरह है या फिर कफ वगैरह है, जो कि आपको बहुत सारी एलोपैथिक सिरप पीने के बाद भी आपको सही नहीं हो रहा है, तो इसके लिए मैं आज आपके लिए पूरा हर्बल और आयुर्वेदिक सिरप आयुष्सास अडुल्सा लेके आया हूँ, जो कि सपाट कंपनी का आता है। और ये बहुत ही अच्छा वेट और ड्राई दोनों कप में आपको काम करेगा। इसमें कंटेंट की बात करें, इसमें अडुल्सा, तुलसी, हल्दी, कंटकारी और जेस्टिमद एस्टिमद रहते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे आयुर्वेदिक हर्बल हर्ब्स हैं, जो कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगे। ये सिरप आपको 10 ml दिन में 3 बार पीना है, और ये सिरप आप 10 साल के ऊपर बच्चों को सभी को दे सकते हैं, चाहे वो अडल्ट हो या वयस्क हो। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन को जरूर सब्सक्राइब कर ले, और किसी भी मेडिसिन के यूज से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर ले। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।